how I am motivated for IES University. Once I visited that university, and Mr. Jadhav, E.S. Jadhav, and our director sahab, they were there. Their simplicity, commitment to the institution, and love for the students, I was so much impressed by the entire team of the IES. IES itself is a different academic planet, which I saw the all the students, you know, teachers, non-teaching staff, everybody, even the top of the management of the institution is working so politely. I was so much impressed and motivated that whenever I will get an opportunity, I would love to interact with the students and staff of that institution. So that's why I'm here. This is the, you know, the outcome of the motivation. And when we talk about this thing, it's very simple. For motivation, you are not supposed to do a big things. Even a small, you know, a small gesture or behavior, or you're dealing your HR with anyone, can motivate him, not for the person only, but for the entire organization, and can make him committed. You know, this. Am I visible? Yes, sir. Yes, sir. There is a problem because we have 2G only, and sometimes there are interruptions. But it is very So anyhow, coming to this very important area, I'm not going to speak in a typical academic, academic way of giving the presentation. This is the area of my concern because I'm a proud Indian and I want to see my country as a global leader. And I know my students and teachers who are the future of the country, they can compete in any field. They are intelligent and competent to overcome any problem whenever we are in trouble. So when I see that somehow due to certain factors, we are losing grounds in certain areas. Recently, you see COVID-19. In world, we have more than 1 crore and 44 lakhs cases, 6 lakh deaths. Even in India, we have more than 10 lakhs cases, 28,000 we have already exceeded deaths, 38 cases reported for last 24 hours. Per hour, on an average, 1,612 persons are being reported COVID positive. So this is a very, you know, a picture which is very deadly picture. And when such is the case, already we were having so many problems in the economic development and growth of the country. But because of COVID-19, we have to face so many unexpected challenges. It has affected all the sectors of the economy. It has affected our, you know, consumption. When demand is reduced, consumption will also be reduced. We have sometimes it has affected that entire EU consumption we have for the different sectors. It has drastically this consumption has come down. If consumption is less, demand will not be there, and automatically it will affect your employment. So already we are facing the problem of unemployment. It has added more color of unemployment to our existing level of unemployment. So because of unemployment, then income of the people, that will come down. And when income is not there, that it will affect the saving and capital formation. And when capital and saving is down, then automatically investment will come down. And this circle will go on, again unemployment, again, less production, less consumption. So this circle will lead to recession, and ultimately it will go to depression.
So my point is, when we are talking about motivation, the professor Saab has already mentioned the motivation for of an individual and motivation of an organization. But here I am taking motivation for the country as a person, whole country as a person, whole country as an organization. How we have to motivate the entire country, how we have to boost the morale of each and every Indian under these circumstances. So if you see the factors being affected of all the economies, you see the agriculture sector, 15% GDP is from agriculture, more than 55% of our population is in the agriculture sector. But still you see the problem is so much in the agriculture sector. Labor is migrating, farmers, they are committing suicide, problem of marketing, not getting due prices. So that area is already disturbed, and with migration again it has disturbed. So when we see all these things, it is not only in agriculture, even in industry demand has come down. Investment has come in, the major factors have been reduced from 7.5 to 3.1%. Even our GDP, you see, we were expecting, we had more than 8%. It came down to 5%. Because of COVID, we again came down to recently 3.1%. So GDP, if GDP is reduced, the entire circle of development and growth will come down. And the second part is, you see the different challenges also. That in the borders, recently you have seen the China, Pakistan, even recently Nepal. So we are surrounded by so many challenges. When COVID is taking such a deadly place, when economy is shattered, when we are surrounded by enemies, the only force on earth which can, through which we can survive and not only gain, but we can retain the past glory of our development, is the commitment of the human force of the country. We should have a national character. This is the time for national character. We have to go for self-regulatory mechanism of motivation. We have to work as a team. Team India. When we will adopt integrated approach and will work as a family, keep the morale by motivating each and every person, then only then we can fight, we can survive, and we can gain and attain the past glory of our development. So my focus is that economy, the threats from enemies, all these factors, in a way, even motivated me to discuss with my friends, my students, that under the present scenario, the importance of motivation is much more. Anyhow, you see, but motivation is such a complex, this is a very, different type of, there are so many theories, so many, different authors, they have given their own views, because right from day one, whenever we are in the process of development, motivation is always there. You will find motivation in management, even in our religious scripture, everywhere you'll find motivation, concept of motivation is there. But at present, under given circumstances, in the present scenario, because of COVID,
because of internal and external threats, this is the right time to work as a team, build a national character, and see that how we can survive by supporting each other. India having a name and fame in the international and the global world. Globally, it has the name. It is its importance, the way we handle the things, the commitment of the people during crisis is matchless and well recognized by the international forums. I will not talk about the success stories because I know each and every Indian for me is a success story. Sometimes we are giving the references of big persons. We are talking about, Bill Gates, we are talking about Premji, so many Indians and, and foreigners, they have the name. We are always quoting to the students that see they have done this. Some of them, they have very poor backgrounds, really worked very hard, motivated themselves, and you see our, great soul of our Indian great soul, Abdul Kalam ji, APJ Abdul Kalam ji. He used to sell newspaper. Even petty things he have done. No money to pursue further studies. But you see, we Indians are really proud of him because he is our national hero and brand ambassador of India in space and abroad. So this is how, but at the same time, I would like to tell and share with teachers and all those other stakeholders that whenever we are talking, we must give the local references to the students. Because when we are giving the local references, a very poor, a Ram Lal or Mr. Chaudhary of a particular village, father has no land, no house, working with the landlord. So one day, with all these limitations, his son working in the field, morning and evening, going to the school in a poor conditions. But that boy, without any tuition and coaching, became a civil servant, IAS officer. That story should be given, should be shared with our students. When we share the local stories, such stories inspire the students to come forward and see that if they can do, we can also. Next point. I would like to share with all the students and even with teachers that everybody cannot be Mr. Kalam or Mr. Bill Gates or Dhirubhai Ambani or Premji. You have so many references to give. But whenever we, sometime we work, we are all national heroes, we work for the country. And sometime when we are interacting with one another, so we used to say, bhai ye baat to wo hai, jo Kalam sahab ne kahi, yehi baat to main kal keh raha tha. Jo Bill Gates ji keh rahe the, wo to main aksar kehta hoon. तो जब हम इन लोगों की उस बात का ये कहते कि मैं भी यही कह रहा था, आई वाज टेलिंग द सेम थिंग, तो उसका मतलब क्या होता है कि मैं भी बिल गेट ही हूं, अब्दुल कलाम ही हूं, मेरे दिमाग का जो काम करने का जो फंक्शनिंग है वो उसी लेवल का है. तो ये चीजें जो होती हैं, सच स्टोरीज क्रिएट सेल्फ रेगुलेटरी मैकेनिज्म ऑफ मोटिवेशन. You see your strength, and that is the self-regulatory mechanism of motivation. For example, capacity building. In capacity building, even as a teacher, I used to ask the students, "Ki aap kitne ghante bina pani reh sakte, bina khane kha sakte?"
कितने धूप में बिना चप्पल आप चल सकते, कितने घंटे आप बारिश में चल सकते हो, कितने घंटे आप बिना लाइट के बैठ सकते हो, कितने टेम्परेचर में आप फील्ड में काम कर सकते हो, ये आपकी कैपेसिटी होती है। इससे पता लगता है कि आपका इंटरनल स्ट्रेंथ क्या है। एंड दिस यू नो वेरी माइनर थिंग्स कैन मेक यू फील प्राउड कि आई कैन डू दिस थिंग। इफ आई कैन डू दिस, दीज आर माई स्ट्रेंथ, आई कैन फाइट विद एनी सिचुएशन। वी इंडियन माय डियर स्टूडेंट पॉपुलर नॉट ओनली इन अदर फील्ड इवन इन एजुकेशन। आप देखिए हमारी सभ्यता एंड संस्कृत, वी वर द लीडर्स इन एजुकेशन। जब दुनिया में यूनिवर्सिटीज नहीं थी, हमारे पास यूनिवर्सिटीज थी, बाहर के लोग वहां पढ़ने आते थे। आप जो वहां पे पढ़ने आते थे यहाँ पे हमारे पास, तो हमारा तो कल्चर रिच था। एंड व्हेन वी डिस्कस समटाइम यू विल लिसन, excuse me sir, your audio is muted sir. Professor, sir, your audio is muted sir. Education, it means we are criticizing and do 3 minute tak audio aapka mute ho gaya tha, awaaz nahi aa payi thi. Oh my God. So I दो तीन मिनट का हुआ था बस. So there is a problem I already shared with you. No issue sir. Please continue sir. इसमें हमारे पास जो मैं अभी बता रहा था पीछे, that coming to education sector, I was sharing that we were the leaders in education. हमारा गुरुकुल कल्चर और हमारी यूनिवर्सिटीज, नालंदा का हम कितने यूनिवर्सिटी अपनी दोनों का रेफरेंस देते हैं, जब लोगों का वो बात ही नहीं थी तब वो हमारे पास पढ़ने आते थे। एंड आई वॉज शेयरिंग विद यू दैट मोस्ट ऑफ द टाइम वी आर क्रिटिसाइजिंग द एग्जिस्टिंग सिस्टम ऑफ एजुकेशन, दैट एजुकेशन सिस्टम इज लाइक दिस, ऑलवेज क्रिटिसाइजिंग। But my dear friends, by criticizing the existing system of education, all those who are sitting at the helm of the peers, it means we are underestimating our own self. Whatsoever today we are the outcome of the existing system of education. But there is always scope for improvement. Change is the law of nature. From oil burning to e-learning, there was a change in the system and subsystem of education, and we have to adjust and readjust the things accordingly. So we have to make it more relevant, accessible. So when we say that it's altogether outdated, it's not like this. But we have to make it more relevant and competitive. So when we think like this, if our system was like this, today you will find so many seats even in medical PG courses lying vacant, so many seats in engineering, so many courses in others, though we have colleges in thousands, more than 40,000, universities in thousands, 1,000. And students, you know, if we see schools, etc., in crores, with such a big force, when we visualize that India is a country which can survive under all circumstances, not only COVID, whatsoever the challenge is there, we can survive. You see the best example of motivation. Recently, you know, the Chinese forces, led by their leader,
they made an attempt to disturb the peace or and national integrity and sovereignty by entering into our areas there at Ladakh. Our army personnel, they are so much motivated. The motivation theories, psychological need, food, cloth, shelter, safety, security, in this appreciation, all the theories which we have on motivation, apart from leaving aside all those theories, the love and affection the army personnel have for the country, and love and affection we extend to our army personnel, their morale was so high that they shown the face, the real face to the Chinese. This is the motivation power is a big part. And to further motivate the forces, best example, and to make their morale high, even our Honorable Prime Minister of India had or paid a on-schedule visit, stayed with our army personnel. Even our Honorable Defense Minister, others, Chief of the Army Staff. You know, all these persons are visiting and just staying with them and, you know, talking with them. What is this? This is the process also of motivation, to motivating our forces. So under present circumstances, by doing all these things, our Honorable Prime Minister, our Honorable Defense Minister, and all the Indians, they are, by their positive acts, they are motivating the armed forces that we are all with them. And with this, they have very high morale and can fight any country or any force on this earth. This is the power of a motivation. And under these circumstances, similarly, to boost other areas, the government of India, state governments, and all you see are doctors. You see they're just see there, because in Indian culture, we have some inherited strengths to fight for humanity, to fight for nation, to work as a team. ये सब हमें विरासत में मिले. जब बात देश की, जब बात हमारे सर्वाइवल की और इंसानियत की आती है, तो हम सब एक हो जाते हैं. ये हमारा एक पुराना सिस्टम से जो हम चल रहे हैं, उसी से हम हमेशा मोटिवेटेड रहते हैं. ये हमारी पुरानी सभ्यता, संस्कृति और संस्कार जो हमें मिलते हैं. इसलिए जो मोटिवेशन अंडर प्रेजेंट सिनेरियो, उसमें हमारा जो है वो यही रोल है, और हमें जो इस वक्त करना है वो यही करना है कि हम वी शेयर विद स्टूडेंट्स यू नो स्मॉल स्टोरीज के बेटे कोई बड़ा काम नहीं करना है. Excuse me, sir. Sir, you are on mute. You have your morale. With motivation and morale, we are always like a prasad, not simple food. ये हमें सीख है. You see, the very important thing कि हमारा जो India का, you know, 60 crores जो हमारे population है, उसमें वो फोर्स है जो 25 वाली है. इज द यंगेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड. आफ्टर फ्यू इयर्स अदरवाइज वी आर लीडर्स, वी विल बी नंबर वन, नॉट ओनली बाय विद द इंक्रीज इन पॉपुलेशन बट विद ए यंग फोर्स ऑफ इंडियन यूथ. नाउ द व्हाट इज द इशू टू मोटिवेट आवर स्टूडेंट्स, वी हैव टू शेयर विद देम that my dear students,
we are going to have such a big working force, a class of intellectuals. But the problem is that enemies of our country, of humanity, they cannot tolerate this thing. तो वो जो 25 एज वाले ग्रुप जो है उसको किल करने के लिए, इन ऑर्डर टू किल दैट स्ट्रेंथ ऑफ आवर यूथ, ड्रग्स का इस्तेमाल हो रहा है. अभी कल ही 300 करोड़ रुपए की 300 करोड़ का हीरोइन पाकिस्तान जो स्मगल कर रहा था इंडिया में वो पकड़ा गया. एक डे में एक इंसिडेंट बता रहा हूं तो कितने एरियाज होंगे. इसलिए ये जो ड्रग्स का है ये एक हमारे उस यूथ पार को डाउन करने के लिए. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड और वी हैव टू गो व्हाट टू डू विद मोटिवेशन. दिस इज द ओनली थिंग विच वी कैन डू विद सेल्फ मोटिवेशन. नाइदर वी विल टेक एंड नॉर वी विल अलो टू ऑपरेट सच टाइप ऑफ पीपल्स who will spoil the career of our youth. You see the next point. Very simple. Out of 5 M's of management, man, machine, money, material and method, this is the motivation. Man is supreme. Because all these things, whether material, method, everything is applied by the man. So man is supreme, but man is not a machine. You cannot switch on and off to do or not to do a work. You have to understand his psychology. You have to understand his behavior. You have to understand his needs, even his respect, ego, recognition, etc. So when we are talking about men, not only men, but what type of, what quality of men we have, that matters. Arab countries, you see, Arab countries are rich. They are rich because of oil. You see the oil at the initial form, it is like a mud, which has no value and utility. It is the refinery which transforms that mud into a petrol, which has utility and value. That's why they are rich. Petrol is a material. The supreme is man. But we have men still went, then why we are poor? Because it's not only the force, the quality of force matters. So when students enter in schools, very innocent students, they are like mud. School, college, universities, Mandir, Mosque and Gurdwaras, these are the refineries. If we could not transform those innocent students with the values and capacity building, with their ability, if we are not in a position to transform or turn their ability to willingness to work, this is motivation. It is not the fault of the men or the human resources. It is fault of the refinery and of all those who are working in those refineries. So, my dear students and other participants, under the given circumstances, the threat of COVID, already struggling economy, effect on income, employment, saving, capital formation, investment, humanity, health sector, education, why we are talking for motivation under the given scenario? Our students and teachers, they are also frustrated, rather depressed. We are, all the sectors are working hard. Our teachers, they are also working hard, taking online classes. Students are also there on online classes. So online teaching is important, but the person should be mentally prepared for online.
So that is the problem. Even nursery students, first, second, fourth class standards, they have online classes. Their parents are sitting there, you know, they got admitted and doing that job. But online process is going on. Teacher, they are taking classes. But still, you see, the students, they are frustrated. Exam hoga ke nahi hoga? Kab hoga? Kitni baar date postpone hoti hai? Koi keh raha hai? Har tarah ke bachche hote hain na. Main bachchon se bade pyar saath karta hoon. Because I have a very different style of interacting with students. Student bade student hote hain pyare. तभी आप यू ट्राई टू अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ द स्टूडेंट्स. ये इतने प्यारे होते हैं, ऐसी ऐसी कहानियां सुनाते हैं कि सुबह फोन गमाते एक दूसरे को, तो उन्हें अच्छी खबर सुनी, बोलता क्या, कह रहे हैं इस साल ऐसे ही प्रमोट कर देंगे, जो उसने किताब खोली होती बंद कर देते. ये ऐसी ऐसी बातें. और फिर वो दूसरे दिन अपने आराम से उठता है और फिर दूसरे फ्रेंड का फोन आता है कि उन्होंने कहा कुछ भी होगा, एग्जाम होगा. अब बताइए उस बच्चे का क्या हाल. तो अंडर दीज सर्कमस्टांसिस आर स्टूडेंट्स आर डिप्रेस्ड, दे आर फ्रस्ट्रेटेड, दे डोंट नो एग्जाम होगा नहीं होगा, कब होगा, ऑनलाइन होगा वहां होगा, रिजल्ट कब निकलेगा. नीट का एग्जाम आगे जा रहा है, एई का मेंस का आगे जा रहा है. ये वो वाले एग्जाम नहीं है, हमारा टाइम कुछ और था. जैसे हर चीज का सैंपल बदल गया, पढ़ाइयां भी बदल गई हैं. हमारे टाइम पर दो ही किस्म के साबुन होते थे, एक कपड़े धोने वाला, एक नहाने वाला, चाहे कोई भी मिल जाए. आज तो बच्चों के अपने अपने ब्रांड हैं, शैंपू हैं. वो वाला नहीं मिलेगा तो 10 दिन सिर ही नहीं धोएंगे. इस तरह पढ़ाइयों के भी ब्रांड बदल गए. कॉम्पिटिटिवनेस बड़ी बढ़ गई है. बीए बीएससी के साथ ऑनर्स आ गए हैं, इंटीग्रेटेड कोर्स आ गए. लॉ के लिए आपको क्लैट का पास करना है, आर्किटेक्चर के लिए नाटा पास करना है, आईआईटी के जाने के लिए जेई के बीच में जाना है, मेडिकल के लिए आपको नीट करना है, एग्जाम के बीच एग्जाम, एग्जाम के बीच एग्जाम. अरे कितने एग्जाम बच्चों के होंगे. इसलिए माय डियर स्टूडेंट्स, यू आर द बिग फाइटर्स, यू हैव द कैपेसिटी एंड अबिलिटी टू क्रॉस ऑल दीज एग्जामिनेशंस. And you can win the seat anywhere in the world. I'm sure about my students and teachers. Come forward. Or kabhi bhi, ye note bhi kar lena. Point number one. Kabhi bhi apne aap ko nalayak mat samjhna. Never consider yourself less intelligent. No one can in this world, no one can learn all the things. मरने तक कभी कोई सारी पढ़ाई नहीं पढ़ सकता है. मैं बहुत बड़ा प्रोफेसर हूं, मैंने पीएचडी की है. द गर्ल, वेरी इंटेलिजेंट गर्ल हु इज एंकरिंग द प्रोग्राम, वो मुझे कहेगी सर आप मुझे ये बताइए कि हमारे भोपाल के उस मोहल्ले की गली को क्या कहते हैं. मुझे नहीं आता. जब मुझे सिर्फ जम्मू की चार गलियां का पता है तो भोपाल की गलियां, अगर वहां का पता चल जाएगा तो केरला की, तमिलनाडु की, उड़ीसा की, फिर यूएसए की गलियां, फिर यूरोप की कंट्रीज की गलियां. लोग तो चांद पर भी मोहल्ले बनाने वाले हैं, कितनी गलियों के नाम याद करेंगे मेरे बच्चे. इसलिए इसके लिए कभी ये मत फील करना, डोंट अंडर एस्टिमेट योर सेल्फ. आई ऑलवेज बूस्ट माई स्टूडेंट्स लाइक दिस, यू आर द विनर्स, यू आर द किंग, यू कैन फाइट एवरीथिंग. क्योंकि जब हमारे बड़े बड़े जो हमें डराते हैं कि ये नहीं करते वो नहीं करते, जब उनको पूरी गलियां नहीं आती, तो अगर हमें दो चार कम आ गई तो फिर क्या है, बिकॉज यू आर स्टूडेंट. तो जब ऐसा है तो फिर आप में इंडियन होने का क्या बात है, ये मोटिवेशन मोरल वाली क्या बात है, कि कम से कम ही हम इतनी जरूर मेहनत करें दिन रात कि जब इस दुनिया से जाएं तो लोग इस बात की एग्जाम्पल दें. भाई कुछ भी था, अगर उसको कोई बड़ी पोस्ट ना भी मिली, अगर वो कुछ ना भी बन सका, लेकिन पूरी दुनिया की गलियों का उसकी नॉलेज थी, हर फील्ड का उसको पता था. ही वॉज ए वेरी इंटेलिजेंट पर्सन. एक बार मैच हुआ था इंडिया का और बांग्लादेश का, 300+ रन थे और इंडिया एक रन एक्स्ट्रा बना के जीत गया. लेकिन इंडिया की उस दिन सेलिब्रेट हम कर रहे थे,
बट एट द सेम टाइम वी वर टॉकिंग कि यार आज बांग्लादेश ने कमाल कर दी, भले मैच हार गए लेकिन फाइट जबरदस्ती, सो वी शुड बी फाइटर, नॉलेज के भी हम किंग हों, ये हमारा रहना चाहिए. नंबर टू, सेकेंड, बेटा यू गिव मी अ सिग्नल व्हेन इफ यू थिंक टाइम इज ओवर, जस्ट गिव मी अ सिग्नल. द सेकेंड इज दैट ऑल द फेसेस, जो भी हमारे चेहरे हैं, ऑल दी फेसेस आर गॉड गिफ्टेड, ये भगवान के बनाए हुए, इसलिए कोई ज्यादा स्मार्ट और जो ज्यादा ब्यूटीफुल, इस बात को दिमाग में मत रखना. आपकी स्ट्रेंथ आपका नॉलेज है, आप अपने नॉलेज से, आप द ब्यूटी ऑफ नॉलेज, द ब्यूटी ऑफ ह्यूमैनिटी, द ब्यूटी ऑफ माइंड, द ब्यूटी ऑफ सोल, द ब्यूटी ऑफ हार्ट, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट, और उसको बना के रखिए. बाकी ऐसे में अगर कोई हमसे बात करना चाहता है तो करे, नहीं करना चाहता है बाढ़ में जाए, डोंट बादर. यू आर द मोस्ट ब्यूटिफुल पर्सन, यू आर द मोस्ट हैंडसम पर्सन ऑन दिस अर्थ, बिकॉज यू आर गॉड गिफ्टेड एंड प्राउड डॉटर, प्राउड सन ऑफ योर पेरेंट्स एंड प्राउड फेस ऑफ माई इंडिया. नो अदर पर्सन इज यू नो सो मच ब्यूटिफुल एज यू आर. जब तक आप खाना अपने घर से खाते, तब तक आपने कभी अपने को किसी से गरीब मत समझना, अमीर अपना कम ऐसे गरीब मत समझना. इफ यू आर टेकिंग व्हाटएवर इज अवेलेबल एट योर होम, यू आर द रिचेस्ट पर्सन ऑन दिस अर्थ. आप उसके लिए फाइट करिए, मेहनत करिए. आप ये जरूर करके जाइए कि मैं अगर गरीब आया था उसका कोई गम नहीं, मगर अपनी लाइफ में स्ट्रगल करके मैं खुद तो अमीर बनूं लेकिन 10 और गरीबों को भी अमीर बना के जाऊंगा, ये आपकी कमिटमेंट होनी चाहिए. दैट इज व्हाट वी एक्सपेक्ट फ्रॉम द यूथ एंड स्टूडेंट्स ऑफ आवर कंट्री, दैट लेवल ऑफ कमिटमेंट शुड बी देयर. कभी अपने आप को ऐसे मत समझे. और अक्सर हमारे मोरल डाउन हो जाते हैं, हमारे बहुत सारे बच्चे परेशान हैं. यू सी, कई बार हम वैसे ही डीमोटिवेटेड हो जाते हैं जिन बातों का कोई मतलब नहीं है. ऑल दीज थिंग्स आर मीनिंगलेस, बट सो मेनी स्टूडेंट्स आर डीमोटिवेटेड. पहले तो किसी को यही परेशानी है कि उसका कुंडली नहीं मिल रही, टिबड़ा ही नहीं मिल रहा शादी के लिए. जिसका मिल रहा है तो लॉकडाउन के कारण शादी नहीं हो रही, जिसकी हो गई है उनकी आपस में नहीं बन रही, जिनकी बन रही है बच्चा नहीं हो रहा है, हो रहा है उसको सीट नहीं मिल रही, एडमिशन नहीं हो पा रही है, हो गई अब उसको नौकरी नहीं मिल पा रही है, अब नौकरी मिल गई उसकी कुंडली नहीं बन रही है, उसकी कुंडली बन गई तो वो बहू के साथ चला गया दूर, फिर मदर डीमोटिवेटेड, फादर डीमोटिवेटेड, स्ट्रेस डिप्रेशन एट होम, एवरीथिंग इज देयर. तो क्यों, व्हाई वी आर टेकिंग दिस. मैं आपको एक सिंपल सी अपनी स्टोरी शेयर करूंगा. आई वुड लाइक टू शेयर वन स्टोरी विद ऑल द पार्टिसिपेंट्स. व्हेन आई वाज इन क्लास 8, तो मुझे एक घर वालों ने एक पेंट सिलवा दी, ट्राउजर, और हम खेलते थे तो वो कांटे वाली जो तार होती है, Do you understand Hindi or not? Okay. So, उसके साथ हम बॉल खेलते थे तो वो कांटे वाली तार से हमारा पेंट फट गया आगे से, फ्रंट से. तो 3 दिन हम स्कूल नहीं गए कि मुझे नई पेंट ले दो. तो रिसोर्सिस कम होते थे तो मदर ने उसको सी दिया. तो फिर भी जब हम जा रहे थे तो फटी हुई लग रही थी, ऊपर से सी हुई थी, तो हाथ रख के बैग सामने रख के स्कूल गए. फिर वहां से भाग गए, शर्म आ गई. फिर उन्होंने रफू करवाया तो भी शर्म आ रही थी. सो आई मिस्ड माई 8 days इन द स्कूल ओनली बिकॉज ऑफ दिस थिंग. आज मैं सोचता हूं कि मैं अपने बच्चों के साथ ऐसा नहीं होने दूंगा. पढ़ाई में हम भी अब्बल थे, मेहनती भी बहुत थे. आई वॉज वेरी हार्ड वर्किंग, नॉट इंटेलिजेंट बट नॉट डफर ऑल्सो.
बट आई लॉस्ट 8 डेज इन द स्कूल ओनली बिकॉज ऑफ दिस थिंग कि मेरा पेंट फट गया थोड़ा सा. बट टूडे माई डियर स्टूडेंट्स वेन आई सी के 40-40, 50-50 हजार रुपए की जीन लोगों ने फाड़ फाड़ के पहनी होती, कोई जगह नहीं छोड़ी जहां से नहीं फाड़ी, और उनके फोटोग्राफ हमने घरों में लगा के रखे. Those hero and heroines, actresses, they are heroes for us and we feel proud. नई पैंटे फाड़ ली हमने, हमने उस पेंट के कारण 8 दिन पढ़ाई में जाया कर दिए, और जिनकी सारी फटी हुई है उनकी हमने पिक्चर लगा ली. सो माई डियर स्टूडेंट्स, किसी भी बात के लिए आपके क्लॉथ कैसे हैं, आप क्या खाते हैं, आप कैसे रहते हैं, आपका घर कैसा है, कभी भी इस बात के लिए अपने पे स्ट्रेस मत लाइए. डेवेलप ए सेल्फ रेगुलेटरी मैकेनिज्म ऑफ मोटिवेशन दैट वेल I have come on this earth with these limitations. I have been sent by the Almighty God. I will work hard, will work for me, for self, work for the country, and will work for the whole humanity. That should be your commitment. Because knowledge matters. Your behavior matters. Your commitment matters. Your clothes and other things don't matter. All other things, your plot does not matter. Your eating, meeting, sitting doesn't matter. So, all the students, they should enjoy this era of COVID-19. That you are lucky that you are born during this period. बुढ़ापे में जब बूढ़े हो जाओगे तो अपने छोटे छोटे पोतों को, ग्रैंड सन्स और डॉटर्स को बताया करेंगे कि COVID-19 क्या था. और विल प्रे टू गॉड के कोई COVID-20 ना आ जाए, COVID-21 ना आ जाए, इसका भी कोई कंपिटिटर ना आ जाए, डर ही रहता आज तो. मगर आपके पास एक खजाना है, ये कुदरत का निजाम, भगवान का, ईश्वर का, अपनी लाइफ डिफरेंट है. हमारी न्यू जनरेशन ने जी जी कहना छोड़ दिया. ऐसे बोलते थे मदर जी, मम्मी जी, पापा जी, दे स्टॉप सेइंग जी जी. तो कुदरत ने ऐसा चक्कर चलाया कि आजकल सारे कहते रहते हैं 3G, 4G, 5G, जी जी ही चल रहा है. गॉड इज ग्रेट. इसलिए हम कभी कभी अपने आप को ही गॉड बनाने लगते हैं, हम फैसले भी खुद करने लगते हैं, परेशानी आती है तो डिप्रेशन में चले जाते हैं. जैसे हमारा मोटिवेशन में भी साइकोलॉजिकल नीड है कि रोटी का होना चाहिए. मैं कह रहा हूं कई बार ऐसा भी होता है कि जब खाना नहीं मिलता उसी से आप सरवाइव करते हैं, कहीं उस दिन ज्यादा खा लेते शायद मर जाते. तो वी शुड हैव फेथ. सो माय डियर स्टूडेंट्स, योर कमिटमेंट फॉर द नेशन, कमिटमेंट टू द ह्यूमैनिटी, कमिटमेंट फॉर योर पेरेंट्स. अभी आपको एक, अगर कोई टीचर भी सुन रहे होंगे, उनके भी अपनी परेशानियां, अपनी लिमिटेशन इस दौर में रह रहे हैं, पढ़ाई का कोई कंप्लीट प्रोसेस नहीं होता. विद एक्सपीरियंस एंड नॉलेज आई एम ए टीचर ऑफ माय सन, आई एम ए फादर ऑफ माय सन, बट व्हेन कम्स टू टेक्नोलॉजी, मोबाइल, लैपटॉप, देन ही इज माय फादर एंड आई एम हिज सन. फिर उसको मैं कहता हूं कि बेटे यार ये बताना यार, ये क्या हो रहा है, ये क्या है, हमें के दो ही आते हैं, फोन करना और सुनना, वो सारा कुछ उसी में करते हैं. तो व्हेन आई आस्क माय सन के वेल प्लीज गाइड मी, आई हैव टू डू दिस थिंग, ही विल से ओके पापा, आई एम गेटिंग लेट. एनी हो, वो ऐसे करता, टिक टिक टिक, हो गया पापा, चलो. तो मैं कहता हूँ रुक जा भाई, मुझे बता, मैं एक एक पॉइंट लिखूं. इसी तरीके से जब हम अपने बच्चों को अपनी नॉलेज शेयर करते हैं तो एक मिनट में टक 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 पढ़ा दिया तो उनको समझ नहीं लगती. ये हम अपने आप से मोटिवेट हो जाते हैं. ये मैं अपने आप को मोटिवेट किया. इफ आई फील सो हेल्पलेस तो माई स्टूडेंट मे बी फीलिंग लाइक दिस. तो उनको मैं बड़े प्यार से बताऊं. नेक्स्ट, एक सेमिनार था, ये मैं आपको स्टोरी सुना रहा हूं, और उस सेमिनार में सिटीज की लेडीज भी थी, गांव की लेडीज भी थी.
both were sitting together, there was one seminar. Now the resource person from cities, they were sharing their knowledge and they were talking like this, ke gaon ki ladies ko kuch aata hi nahi hai. Inko bahut seekhna hai. Hum gaon mein jayenge, back to village jaake sikhayenge. Aise humne karna hai, aise karna hai. To main bhi tha. To very simple. हमें ऐसे नहीं करना है बिकॉज इफ यू आर किंग इन सिटीज दे आर किंग इन देयर ओन रूरल एरियाज दे हैव देयर ओन नॉलेज वी हैव आवर ओन नॉलेज वी हैव टू लर्न फ्रॉम ईच अदर एंड वर्क एज ए टीम टू सी आवर कंट्री ग्रोइंग आप देखिए मैंने वहां पे एक एग्जांपल दे दी कि अगर गांव की लेडीज को हम इसलिए बोलेंगे कि इनको आता नहीं क्योंकि इनको पिज्जा बनाना नहीं आता तो अगर रूरल एरिया किसी लेडीज को पिज्जा बनाना नहीं आता तो सिटीज की लेडीज को भी मक्की की रोटी बनाना नहीं आती दैट इज ऑल्सो ए आर्ट कैसे बनाती आजकल की लड़कियों ने पॉलीथिन बैग में डाल के बनाना शुरू कर लेकिन वो पेरेंट्स का बुजुर्गों से आर्ट नहीं सीखा इसलिए हर आदमी अपने फील्ड में किंग है और यही चीजें जब उनसे आप करते हैं तो वो क्या हो जाते हैं मोटिवेटेड हो जाते हैं जब वो मोटिवेटेड हो जाते हैं उनका मोरल बूस्ट हो जाता है और उनके अंदर ये आ जाता है कि हम किसी से कम नहीं एंड इफ यू हैव बीन एबल टू डेवलप दिस थिंग इन द माइंड ऑफ द स्टूडेंट्स टीचर्स ऑल स्टेक होल्डर्स दैट वी आर द बेस्ट Just close your eyes, listen to your inner voice. If the result is positive, then you don't need certificate from others, whether I'm a best or not. कई बार मुझे बच्चे पूछते प्यार से सर हमारा शॉर्टेज तो नहीं है अटेंडेंस का तो मैं कहता हूं हमसे क्यों पूछते हो टीचर से क्यों पूछते हो वेरी सिंपल मेथड आप आंखें बंद करो और पूरा साल कॉलेज में देखो अगर ग्राउंड में और पार्क में ही नजर आ रहे हो रेस्टोरेंट में तो समझो शॉर्टेज है और अगर क्लास में नजर आ रहे हो तो समझो शॉर्टेज नहीं है वेरी सिंपल व्हाई यू आर गोइंग टू टीचर एंड आस्किंग सर वेदर आई दिस आर दैट एवरीथिंग इज देयर इनसाइड सो ऑल दीज स्टोरीज और ऑल दीज यू नो यू मे कॉल प्रेजेंटेशन और व्हाट्सएवर आई शेयर द हार्ट आई शेयर बिकॉज आई हैव सो मच लव फॉर माई स्टूडेंट्स एंड टीचर्स We are really working hard, but somehow, for teachers also, please, you go for presentations, write a research paper, have some additional knowledge, even through IGNO or through other distance modes. Try to become a doctorate, write articles in the local newspapers, be a resource person. Be a scholarly person. Interact with students. Try to understand their language and psychology. And enrich your profile also. Because you will get so many opportunities. Life itni limited nahi hai ki jis jagah aaj aap lag gaye to puri zindagi par. Bahut aage nikal sakte hain. So, whether teacher or students, we have to bring a change in our mindset. कि हमको आगे निकलना है और ये भी याद रखना कि जरूरी नहीं है दैट ऑल द टाइम्स रिजल्ट विल बी पॉजिटिव देखिए ये हमारे मैं आपको एक सिंपल सा बताता हूं हमारे चेंज आ गए ना हमारा एक सिस्टम चेंज हो गया जो मदर है वो थर्ड फ्लोर पे होती है बेटी फर्स्ट फ्लोर से नीचे से व्हाट्सएप करती है मम्मा आई एम गोइंग टू द कॉलेज और मदर थर्ड फ्लोर से ऊपर से ही मैसेज कर देती है ऑल द बेस्ट ना जाते मदर ने बेटी को देखा ना बेटी ने मां को देखा वही तो हमारे भगवान होते तो ये छोटी छोटी चीजें हमें मोटिवेट करती हैं कि जैसे मैं ये करता हूं जैसे मेरी मदर कोई भी आता था तो उनको सबको शेयर करती थी
जब हमारा 10th का रिजल्ट निकला तब रेडियो पे रिजल्ट निकलता था, ऐसे बोलते थे 1, 2, 7, बीच वाले फेल हो गए। तो हम ऐसे ही, जो मेरा रिजल्ट निकला था तो वन हाईली एजुकेटेड पर्सन वॉज देयर एट आवर होम व्हेन दैट रिजल्ट वॉज गोइंग ऑन। तो मेरा रिजल्ट जब निकल गया तो मैं पास हो गया, तो मैं आई जंप लाइक एनीथिंग, 10th में ऐसे पास हो गए। तो उस आदमी ने मुझे कहा कि भाई तुम इतना क्या हल्ला कर रहे हो जो 10th पास हो गए, तो क्या हो गया? तो मुझे बहुत फील हुआ। He was a chief education officer. मैंने कहा अंकल आप मुझे ये बताओ सबसे बड़ी पढ़ाई क्या होती है, कि बीए होती है क्या होती है? उसने कहा तू क्या बीए के उसके बाद एमए है, बड़ा आया तू पीएचडी कर लेगा क्या? और मैंने उसी दिन कसम खाई कम बट में मैं डॉक्टरेट करके अपने आगे नाम डॉक्टर लिखवाऊंगा। ये होती है सेल्फ मोटिवेशन। और जब मेरा पीजी का पोस्ट ग्रेजुएशन का रिजल्ट 10 बजे निकला, 12 बजे मैंने एप्लीकेशन अपने गुरु डॉक्टर एन एस गुप्ता को दी कि मैं पीआईडी करना चाहता हूँ। सो माय डियर स्टूडेंट्स यू हैव टू गो, प्लीज डोंट। अभी देखो कितने बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, कितने उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन है, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। बिकॉज 24/7 आई एम इंटरेक्टिंग विद स्टूडेंट्स फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया। Because of COVID-19, we are now visiting different institutions. Otherwise, I was physically interacting with them. They are calling with so many problems. Even a B.Tech student calling from Tamil Nadu at midnight, weeping like anything. My dear student, what happened? Sir, mama ki yaad aa rahi hai, maine apni mother ke paas jana hai. Aap us waqt ek minute samjho kis halat mein hoga. मेरा आंसर ये भी हो सकता है, इज इट ए टाइम टू कॉल, सुबह बात करना कौन सा है, ऐसे भी करते हैं। मैंने उसको प्यार से कहा कि बेटे तेरे कमरे के अंदर एक चिप्स का पैकेट पड़ा है, पहले वो खा। बच्चे बच्चे होते हैं, कहते हैं सर हाउ यू केम टू नो आई हैव दिस चिप्स का पैकेट अंकल चिप्स। मैं क्या आई नो कि बच्चे जो आप जैसे मम्मी को याद करते हैं बिस्कुट का ही रखेंगे। I have to understand the language of a student. और उसको मैंने कहा अभी तू सो जा, in the morning you go और मेरी अपने director, principal किसी से भी बात करा दो। तो जब उनसे मेरी सुबह बात कराई उसने, तो वहां के director साहब कहने लगे कि सर हमारी policy है कि जो top 40 students हैं intelligent उनको हम अपना एक core group बनाते हैं, because we have competition within university. So we want to have maximum positions. इसलिए उनको तो हम ईद और दिवाली पे भी नहीं छोड़ते। तो मैंने कहा इसको फोन दे दो बेटे को। जब उसको फोन दिया तो मैंने उसको कहा बेटे कि जब तुझे मम्मी के पास इतनी बार जाना था तो किसने कहा था इंटेलिजेंट बन जा, क्योंकि इंटेलिजेंट वालों को छुट्टी नहीं देते ये। तो बच्चा भी हंसने लगा। फिर उसको मैंने प्यार से समझाया कि अगर आप पोजिशन लेके जाओगे आपकी मदर सबको शेयर करेगी, मेरा बेटा पोजीशन लेके आया, और अगर रिपेयर के साथ जाएंगे सप्ली लगवा के वो भी आपको कहेगी चलो घुस जाओ। यू दिस इज व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड, वी आर लिविंग इन अ सिस्टम, ए बॉय हु इज सो नॉटी ऑलवेज क्रिएटिंग प्रॉब्लम इन द मोहल्ला, घर में भी खा जाता सब कुछ, तोड़ फोड़ भी करता, काम भी कुछ नहीं करता, और वो लड़का जो मोहल्ले में भी छेड़ता रहता है, और वो लड़का बाद में पोजीशन ले जाता है, तो उसकी मदर फकर से लोगों से शेयर करती है, ही इज लाइक ए कृष्णा, माय सन इज लाइक ए कृष्णा, वेरी नॉटी, छेड़ता भी है, खाता भी है, चोरी भी कर लेता है। एंड देयर इज अनदर केस, मिस्टर बी, वो हमेशा मदर के साथ किचन में और घर में काम करता है, बेडिंग शेडिंग करता है, बर्तन का काम भी करता है, कुकिंग में मदर को मदद करता है, बहुत अच्छा लड़का है, लेकिन बाद में फेल हो गया। उसी की मदर उसको कहती है भी तू बर्तन साफ करने के ही है, पढ़ने के लिए नहीं है, इस हालात में हमने जीना है। माय डियर स्टूडेंट्स पिक्चर इज इंटायरली डिफरेंट, डोंट बी फ्रस्ट्रेटेड व्हेन एवर देर इज ए चैलेंज, ट्राई टू एक्सेप्ट चैलेंज एज एन अपॉर्चुनिटी एंड फाइट। यू नो देखिए आप है ना My dear students, if you are going somewhere, ये मैं आपको क्या बता रहा हूं, ये मोटिवेशन सेल्फ मोटिवेशन करने वाली बात है।
अगर आप जा रहे हैं अर्ली इन द मॉर्निंग टू समवन, मे बी योर पेरेंट्स और टीचर और एनी फ्रेंड्स, आप उसको कहते हैं गुड मॉर्निंग। अगर आगे से भी उसने आपको गुड मॉर्निंग कह दिया तो आपका इम्तिहान कहां है काबिलियत का? यू से गुड मॉर्निंग, ही से गेट आउट, डोंट शो मी योर फेस। और उस वक्त आप कितना एंजॉय करते हैं, कंफर्टेबल होके, क्या भाई मजा आ गया, मैं पहले भी सोचता था बंदा नलायक है, आज इसने इसका सबूत भी दे दिया कि बंदा नलायक है, नॉट ए सिविलाइज्ड एंड इंटेलिजेंट पर्सन, एंड यू एंजॉय दिस थिंग। एंड व्हाट वी डू, इंस्टेड ऑफ एंजॉयिंग वी स्टार्ट बीपिंग, सिट इन ए कॉर्नर ऑफ ए हाउस रूम एंड क्राई लाइक एनीथिंग, कि उसने मुझे ऐसे कहा। सो व्हेन एवर यू हैव टू फेस ए नेगेटिव सिचुएशन, सो माई डियर स्टूडेंट्स, face it as an opportunity to enjoy, not to destroy, and you will enjoy each and every moment. So this is all a self-regulatory mechanism. So under these circumstances, if you have no classwork, if sometime you know examination problem is there, you link it with the situation and enjoy and prepare for everything, mentally prepare ke aisa hoga to aisa karenge, ऐसा होगा, सो आई एम प्रिपेयर, इवन इफ इट इज ऑनलाइन, इफ इट इज मास प्रमोशन, इवन इट इवन इफ इट इज ऑफलाइन, इवन विद फुल सिलेबस, इवन विद कंसेशन, व्हाटसोएवर द सिचुएशन मे बी, आई एम फुली प्रिपेयर बिकॉज आई एम ऑलवेज ऑन माई स्टडी टेबल एंड आई कैन फेस एनी चैलेंज एनी वेयर। कोविड कैन नॉट किल यू, यू विल किल द कोविड with high morale and motivation. Okay, yes, I can. Yes, I can do. Yes, I am fully prepared. And if your parents are not in a position even to provide you a proper food, even then enjoy it. That now we have a bigger challenge. Zindagi mein main zyada khati rahi, kabhi fast nahi rakha. I got an opportunity. Bhagwan ki taraf se, do char fast rakh le, thoda kam kha le. हो सकता उसी से आप सेहत भी बन जाए और आप ठीक भी हो जाए। कोविड के कारण रोटी नहीं मिले, हम परेशान हो गए, और जब कोविड नहीं था ज्यादा खा के जिम में जाके पैसे दे के ठीक करते थे। भाई चेंज योर माइंडसेट एंड दिस इज द टाइम टू एंजॉय, एंजॉय एज इंडियन, इवन टीचर शुड एंजॉय कि हमने भी ऑनलाइन लर्न कर लिया। So, my dear students, in the end, the point is that we all under stress, tension, we are thankful to the God कि हमारे पास फिर भी कुछ है, उनका सोची जिनके पास कुछ नहीं है, और वो हमारे वेल्थ फोर्सेस आर्मी के आदमी जो बॉर्डर पे लड़ रहे हैं, all the doctors जो हॉस्पिटल में लड़ रहे हैं, जो ऑल द टीचर एंड स्टूडेंट जो फेस टू फेस टीचिंग को छोड़ के पढ़ाई में लड़ रहे हैं, और वो पेरेंट्स जिन्होंने बच्चे को 3 महीने से 6 महीने से देखा नहीं है, वो जो लड़ रहे हैं, बच्चे जो उनके बगैर लड़ रहे हैं, किसी के पैसे नहीं आ रहे, किसी को फीस की प्रॉब्लम हो गई, किसी को खाने की प्रॉब्लम, एवरीबॉडी इज ए फाइटर। And take it as an opportunity and just go for self-regulatory mechanism of motivation that, well, we can, we will be the winners. COVID and such forces cannot destroy us. We can destroy those forces. So this is all about the importance of motivation in the present scenario. क्योंकि अगर आप ऐसे ही रहेंगे, इंजॉय करेंगे सिचुएशन को, इंजॉय करेंगे तो आपको ठीक रहेंगे। एंड माय डियर स्टूडेंट्स, प्लीज शेयर योर नॉलेज एंड एक्सपीरियंस विद अदर फ्रेंड्स। मोस्ट ऑफ द टाइम्स स्टूडेंट विश टू हैव ओनली वन थिंग, वो पेरेंट्स से भी कहते हैं, टीचर से भी कहते हैं, टॉक टू मी, हमसे बात करिए। और हमारे पास टाइम नहीं फिर होता, और मम्मी पापा बात करेंगे, उनका अपना सिलेबस है,
टीचर बात करेंगे, उनका अपना सिलेबस है। तो जब बच्चे का सिलेबस पूरा नहीं होता, कौन सा, पढ़ाई वाला नहीं, उसके बचपने का सिलेबस, तो फिर वो नेट का, मोबाइल का और नेगेटिव फ्रेंड्स का सहारा लेता है। और वही बच्चा फिर जब कल को टेढ़ा बोलता है तो हम कहते हैं आज की जनरेशन बिगड़ गई, क्योंकि आज की जनरेशन सच बोलती है। हमें कहते थे बड़ों के आगे नहीं बोलना, चुप रह, ये है, आज के नहीं बॉदर करते, जहां उनका लगता है सीधा मार देते। और फिर हम कहते हैं कि इनको एटिकेट नहीं, इनको मैनर्स नहीं। वी आर रिस्पॉन्सिबल, सो वी हैव टू मोटिवेट फॉर सिविलाइजेशन, वी हैव टू मोटिवेट देम फॉर ह्यूमैनिटी, फॉर वैल्यूज, फॉर एजुकेशन, फॉर कैरियर। और ये कभी चिंता नहीं करनी कि हमारा क्या बनेगा, क्योंकि आपने पढ़ा कि जो उनके बिल्कुल के साथ जो फ्रेंड्स थे या दूसरे जो थे, बड़े बड़े लोगों की सक्सेस स्टोरीज हैं, वो कल को उनके नौकरी बन गए। ये जरूरी नहीं है पास और परसेंटेज से ही दुनिया बदलती है। लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि पेरेंट्स आपको एसी लगा के दें कि मेरा बेटा पढ़े और उस एसी में ठंडी हवा से बच्चा उठे ही नहीं। दैट शुड नॉट बी देयर। सो व्हाटसोएवर यू हैव बीन प्रोवाइडेड बाय योर पेरेंट्स, टीचर्स, स्कूल एंड कॉलेजेस, प्लीज हैव फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, हैव सेल्फ मोटिवेशन। ये सुसाइड, ये मतलब टेंशन, स्ट्रेस, ये रोना, क्या होगा क्या नहीं, इसका मतलब है कि हम फाइटर नहीं है। हमें अगर प्यार से बात करेंगे तो कोई चीज हमें डरा नहीं सकती है। सबसे ज्यादा डर होता है मरने का, तो ये पक्की बात है एक दिन मरना ही है। और ये भी नहीं है कि इतने साल में मरना है, ऐसा भी नहीं है कि आइसक्रीम खाने वाले नहीं मरेंगे, तब तो हम रोएंगे कि आइसक्रीम क्यों नहीं मिली। वन डे वी ऑल वी हैव टू गो, बट गो एज ए वैरियर, एज ए किंग, एज ए अचीवर। So we should motivate each other, talk to your friends, talk in positive sense, and let us move together. This is what I can, you know, talk for hours together when it comes to students and teachers, because serving students is my lifeline. If I'm okay or surviving only because of students, most of my friends, most of my gurus, most of my well-wisher, they are my students, and God listened to their prayers. So in the end, I'm going to close it and close my presentation with one example. For the, I think more than 1 hour or even less, whatsoever the timing may be, I don't know when I speak. You are listening to me. Now two thoughts will come to your mind. Number one, this thought will come, but it's just a wastage of time. Headache ho raha hai. Humne socha tha 10-15 minute baat hogi, free ho jayenge. Ye baat bhi aa sakti. Magar at the same time, the second thought will come, bhai aise sir hain, 2G चलता है, सो फार सो मेनी टेंशन, कैसे मैनेज किया, और उन्होंने हमारे से इतने प्यार से बात की, जो भी उनके पास एक्सपीरियंस था हमसे शेयर किया। मैं आपको टिपिकल मैनेजमेंट की मोटिवेशन पर लेक्चर भी दे सकता था, मैं आपको ऑल टुगेदर डिफरेंट तरह का भी बात कर सकता था, लेकिन अंडर गिवन सर्कमस्टांसिस यही लैंग्वेज और यही सिचुएशन और इसी में बात करना था। तो आपको ये थॉट भी आ सकता है कि अगर सर हमारे लिए इतना कर सकते हैं तो वेल, हम भी सर आपको बेस्ट करके दिखाएंगे, हॉल सिचुएशन में सरवाइव करके दिखाएंगे। और हम इतने मोटिवेटेड हो गए हैं कि अब कोई भी सिचुएशन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, और हम खुद नहीं बाकी सबको भी ऐसा करेंगे। इफ दिस थॉट इज कमिंग टू योर माइंड, ये थॉट भगवान का है। अगर वो पहले वाला आ रहा था कहां फंस गए, वो शैतान का है। शैतान, अंडरस्टैंड, नेगेटिव फोर्सेस, और इन दोनों में से आपने किस रास्ते पे चलना है,
यही इम्तिहान इंसान का है. सो वेरी सिंपल, पॉजिटिव थॉट इज ए थॉट ऑफ ए गॉड, नेगेटिव थॉट इज ए थॉट ऑफ ए ब्लैक फोर्सेस. एंड यू आर ऑलरेडी, वी आर इन एग्जाम, यू नो, इन एग्जामिनेशन एवरीवेयर, वी आर लिविंग इन ए वेरी डिफरेंट सिस्टम. मेरे बच्चे बहुत परेशान हैं, हम टीचर बहन भाई आपको सिस्टम देखते हैं कि हम चाहते हैं शराब ना हो, लेकिन बड़ा अजीब लगता है कि जब हम कहते हैं कि शराब के बगैर इकॉनमी नहीं चलेगी, एक तरफ शराब पिलाते हैं, दूसरी तरफ शराब छुड़ाने का इंस्टीट्यूट खुला है, इधर पिलाते जाओ इधर छुड़ाते जाओ, गाड़ी में पार्किंग के पैसे देते हैं, पार्किंग एट योर ओन रिस्क, गाड़ी में सामान रखते हैं, सवारी अपने सामान का खुद जिम्मेवार है, करोड़ों रुपए के मेडिकल टेस्ट होते हैं लेकिन लीगल प्रिस्क्रिप्शन को आप नहीं दिखा सकते, उसके लिए हर जगह हमें इम्तिहान में रखा है कि ये आप खुद ही कर लो. मैं कहता हूं कभी हम यही बोलते हैं हम पढ़ा नहीं सकते हैं तो फेलियर पास एट योर ओन रिस्क, इतना ऑलरेडी बच्चा हमारा परेशान है. सो माई डियर स्टूडेंट्स, आई वॉज इम्प्रेस्ड विद मिस्टर जादव फॉर हिज सिंपलिसिटी, हिज कमिटमेंट, हिज लव एंड अफेक्शन एंड ऑल दोज हु आर वर्किंग देयर. एंड वाई आई एम शेयरिंग दिस, बिकॉज आई वॉज मोटिवेटेड बिकॉज ऑफ देयर बिहेवियर. दैट्स वाई आई एम फाइटिंग. देर इज नो, यू नो, nothing, you know, is involved. Simply you have to speak with love and affection, you have to support others to keep their morale high. Then I can give you so many examples. I can discuss with you X and Y theory of motivation, I can discuss with you your needs theory of motivation, I can discuss hygienic theory of so many theories, but this is not a time. We are discussing under present circumstances, COVID, economy, unemployment, poverty, so many other things. We are getting 1 crore, no, as GST, 1 lakh crore as GST the government is collecting. So many, we had a rich country, sources were there, but all of a sudden we are surrounded by such forces. So only motivation and with self motivation, respecting each other and as a team, we can be the winner. Thank you very much. My all love and respect for all those who are in the interactive session. If they have anything to ask, I am here, no issue. Thank you so much, sir, for your valuable insights, for sharing your personal experiences with us. You have told us like how we can see our weaknesses and turn them into our strengths. So thank you so much once again. I would request now Mr. Kishore Puraswani, sir, Director HR and Admin, to please commence with the question and answer session. No issue. Thank you. Anwal sir, namaskar. Namaskar sir, namaskar sir. Sir, हम तो आपके आभारी हैं. मेरे ख्याल से आपके इतने डेप्थ वाले सेशन के बाद हमारे बच्चे, हमारी फैकल्टी डेफिनेटली मोटिवेट हुई होगी. और जो आपने मूल मंत्र दिए हैं बच्चों को, आई कैन, आई विल डू इट, आई विल नेवर गिव अप, अलग अलग शब्दों में आपने आर्मी का एग्जाम्पल दिया, पर्सनल लाइफ से एग्जाम्पल दिया, हम उनके आभारी हैं. और आपने बताया कि बच्चे किस तरह से मोटिवेट हो सकते हैं, तो मेरे ख्याल से हम आपकी लर्निंग्स को ही अपनी लाइफ में अगर काम ला सकें तो हर बच्चा अपने आप में मोटिवेट हो जाएगा. मैं पूरे आईएएस प्रबंधन की तरफ से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारे रिक्वेस्ट को स्वीकार किया और मतलब 2G होने के बावजूद भी हम उसको बहुत अच्छी तरह से देख सके, आपको सुन सके. और आपकी ओजस्वी वाणी, जिस तरह से आपने यहाँ आके हम लोग से बात की थी, आज भी बड़ा अच्छा लगता है आपसे बात करके, आपसे मिलके, बहुत बहुत शुक्रिया. मैं रोशन जी, मेरे ख्याल से क्वेश्चन किसी बच्चे के नहीं होंगे क्योंकि सर ने सर एवरीथिंग ऑलमोस्ट हर चीज कवर की हुई है, तो नाउ यू कैन कंक्लूड आई थिंक.